पक्षी फल खाता है, इस वाक्य का संस्कृत में क्या अनुवाद होता है? पक्षी फल खाता है, इसको संस्कृत में कैसे लिखें, ये आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। पक्षी फल खाता है, इसका संस्कृत में अनुवाद होगा पक्षी फलन खादति। पक्षी फल खाता है का संस्कृत पक्षी फलन खादति। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग।